हे एवरीबॉडी, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो गाइस, सबसे पहले आप सभी को हैप्पी होली। और मैंने सोचा था कि उसी के नेक्स्ट दिन वीडियो बना दूं, लेकिन मेरे को बुखार आ गया तो इसलिए मैं बना नहीं पाया वीडियो। और आज मैं होली के दिन वीडियो बना रहा हूं और मैं अपने पुराने फॉर्म में आ चुका हूं। जैसा कि आप लोग देख सकते हो, मैं कटार्स, मॉन्क्स रोम मेरा फेवरेट, क्रिस्टीन हेलमेट, सर्कुलर सॉस और टॉर्टर्स रेज। तो गाइस, आज मेरे पास न्यू डैन आया है, डैन 4 में आज मैं गया हूँ। ओ भाई साहब, ये तो इतना खेल भी लिया। चलो कोई बात नहीं, हम लोग भी अभी खेलते हैं। तो मैं पहले सोच रहा हूँ कि वॉल्केनो से लड़ूं, पर उसमें हैकर्स आते हैं। तो सबसे पहले लड़ते हैं मेगालेथ से, जल्दी से लड़ते हैं।
ओके, तो जैसा कि आपने देखा कि मेगालिथ को हमने बहुत अच्छे से मारा है और अब बारी है हमारे वॉल्केनो की। तो इस वॉल्केनो को तो मैं चुटकी बजाते ही ख़त्म कर दूंगा यार, तो जल्दी से इससे भी लड़ लेते हैं। ओके, तो हमने वॉल्केनो को भी मार दिया और हम लोग फर्स्ट पे है। तो गाइस यार, अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल पे न्यू हो सब्सक्राइब कर देना। और मैंने सोचा कि कुछ और लड़ लेता, लेकिन यार वीडियो लंबी हो रही थी, तो तब तक के लिए बाय बाय एंड आप सभी को हैप्पी होली मेरी तरफ से। बाय बाय।